एक गुरु नानक देव जी हरिद्वार पहुंचे हरिद्वार हिंदू लोग हड्डिया गिना मुक्ति जदो गुरु जी इथे पुजे तसाखी का मेला लगा होया सी। लोकी गंगा स्नान कर रहे सन बहुत सारे लोग दरिया खड़े होके चढ़े

पछम वल पानी दे बुक सुटन लगे लोका वास्ते एक नवी ते अनोखी गल सी पेल्ह किसी ने कदी किसी इस तरह करदा नहीं सी वेख्या लोग गुरु जी दे देले आठे होना ने गुरु जी न तुसी ये की कर दे हो ती लाणी क्यों सुट दे हो? गुरु जी ने दी गल अणसुणी कर कर दिती ते लाणी सुटी गए इस तरह लोगों का इकट्ठ ब गया आदमी ने अगह होके गुरु जी की बह फिर सुट रहे हो गुरु जी ने सार्थियों ती सारे, सारे किधर सुट रहे हो लोग कह लगे असिता चढ़े वल सूर सूरज वल मुंह करके अपने मर चुके वे वडेर नीति दे रहे गुरु की ने पूछया ओ वडे वडेरे कि दूर हन। ने जवाब दिता बड़ी दूर करोड़ा मील. फिर गुरु जी ने लोग के, इथो केवल साधे तीन सौ मील दी वित्थते है मील जो नहीं पिया मैं पानी दे रहा हाँ कहे के वह फेर लल पा खिड़ खिड़ के हस्से कह लगे खेती तलवि है इत्थो पानी सुटिया दूर किस तरह अपड़ेगा पानी ता इत्थे ही डिग रहा है गुरु जी ने उत्तर जिमेंडा सुटिया पानी वे वडेरिया अपड़ेगा तलवंडी पुज जावेगा। जे मेरा सुटिया पानी धरती दे साधे तीन सौ मील की विथते नहीं पहुंच सकता

गुरुजी ने सब नु सच्चे धर्म दा राह दस्या के एक परमात्मा दा सिमरन करो नेक काम करो गुरुजी ने ए भी समझाया कि पित्तर लोक नाम दी कोई चीज नहीं है ate होर्ना दा कीता पाठ दान पुन मर चुके दा कुछ नहीं संवार सकदा इस जीवन विच कीते भले कम ही मनुख दे काम आंदे हन